नूह जिले के गांव बेंसी में मिले मोर के कटे हुए अवशेष। नूह जिले में उस समय हड़कंप मच गया जब जिले के गांव बेंसी में एक घटना सामने आई, जहां राष्ट्रीय पक्षी मोर के कटे हुए अवशेष सूडाका बेंसी रोड पर एक खेत में पड़े मिले। खेतों में कटी हुई टांगों और पंखों को कट्टे में भरकर खेतों में फेंक दिया गया। किसी ने कटी हुई टांगे और पंखे कट्टे में भरकर खेत में फेंक दिए, जिसकी सूचना राहगीरों ने पुलिस को दी। वहीं सूचना पाकर सदर थाना प्रभारी कुलदीप भी अपने दल बल के साथ मौके पर पहुंच गए और सूचना पाकर वन विभाग की टीम भी पहुंची। वहीं वन विभाग अधिकारी मुबीन खान ने बताया कि मोर के केवल पैर, पंख और कटी हुई गर्दन मिली है और उसकी बॉडी नहीं मिली है। उन्होंने मोर की हत्या की आशंका जताई है। नूह मेवात से अभय सिंह सैनी की रिपोर्ट। क्या है पूरा मामला? यहाँ में एक मोर मृतक मिला है, जिसकी डेड बॉडी हमने प्राप्त कर ली है। पंख मिले, डेड बॉडी नहीं है सर। इसकी आगे की कानूनी कार्रवाई की जाएगी। कुछ अधिकारियों को सूचित कर दिया। फॉरेस्ट डिपार्टमेंट वाइल्ड लाइफ। क्या नाम है? मुबीन खान। किस पर कर रहे हैं? गार्ड, वाइल्ड लाइफ गार्ड। तो अभी फिलहाल कहाँ लेके जा रहे हैं? इसको पोस्टमार्टम कराएंगे डॉक्टर से। ये राष्ट्रीय पक्षी है जी जी। तो इस तरह से आपने कट्टे में भरा है? नहीं, पंख थे ये तो जी, पंख है, डेड बॉडी नहीं है ना। तो लेकिन उसका अंग तो है ना इसमें? जी, पंख है, पैर है बस। अंग तो है सर उसमें। जी जी। फिर आप मतलब एक राष्ट्रीय पक्षी को कट्टे में भर के ले जा रहे हैं, बल्कि उसको मान सम्मान मतलब राष्ट्र नहीं सर, करेंगे इसको पोस्टमार्टम कराकर अधिकारियों को। मुझे ये तो पता नहीं है सर, जो अधिकारी आ रहे हैं बता दी जाएगा। शुरुआती जांच में क्या पाया गया है? हत्या सर किसी ने इसकी हत्या कर दी गई। सर इसके क्या क्या पार्ट्स मिले आपको? बस पंख मिले हैं, पैर मिले हैं, गर्दन मिली है।